बिहारी जी, आज हम आपके लिए शायरी का बेहतरीन रिंगटोन वीडियो लेकर आए हैं। बिहारी जी, फूलों की खुशबू सिर्फ हवा की दिशा में फैलती है। फूलों की खुशबू सिर्फ हवा की दिशा में फैलती है, लेकिन अच्छे इंसान की अच्छाई पूरी दिशा में फैलती है, पूरी दिशा में फैलती है। बिहारी जी, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बिहारी जी।